बचपन ही अच्छा था यार। जब आप एक ऐसे टाइम से गुजर रहे हो जिस टाइम सब आपके साथ होते हुए भी आपके पास किसी का साथ नहीं होता। सब पास होते हुए भी कोई आपके पास नहीं होता। फेस्टिवल के दिन भी आप अकेले एक रूम में ही बैठे रहते हो। घर वालों पे भी चिल्ला देते हो और अंदर ही अंदर खुद से ही लड़ते रहते हो। यार परेशान हो गया ज़िंदगी से, क्या करूँ कुछ समझ ही नहीं आता। उस टाइम आपका साथ सिर्फ एक ही चीज़ देती है, अंधेरी रात और गानों का साथ। I was built to last with the webs I'm weaving. I could change the past with all I'm achieving. Got my foot on the gas, never stop competing. If you break my glass, then this life's gonna end. I wanna be the best in the game, invest in my name, check